إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقرنا في بيوتكنا ولا تبرجنا تبرج الجاهلية الأولى معزز حاضرین ہر قسم کی حمد و ثنا بڑائی و کبریائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے بعدہ بیش بہا درود و سلام نازل ہو تمام انبیاء کرام پر خصوصاً ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر محترم بزرگوں اور دوستوں نوجوان ساتھیوں پیارے بچوں پردہ نشین پیاری مائیں اور بہنیں گزشتہ سے پیوستہ خطبہ جمعہ میں عورتوں کے حقوق کے تعلق سے کچھ باتیں آپ کے سامنے عرض کی گئی تھیں کہ اسلام نے عورتوں کو جو حقوق عورتوں کو جو عظمت عورتوں کو جو عورتوں کا جو مقام اور جو مرتبہ دیا ہے دنیا کے سارے مذاہب مل کر کے سارے ادیان مل کر کے دنیا کی تمام سوسائٹیاں اور تمام معاشرے مل کر کے وہ حق نہیں دے سکتے جو اسلام نے عورتوں کو ان کا حق دیا ہے مہاتما بدھ کا کہنا ہے کہ ایک پرفیکٹ مین بننے کے لیے عورتوں سے کنارہ کش ہونا ضروری ہے اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے جب نروان کا راستہ اختیار کیا تو اپنی بہت ساری بیویوں کو چھوڑ دیا اب بتائیے کہ بدھ مت ایک مذہب ہے اور اس مذہب میں عورتوں کے تعلق سے ایسا تصور پایا جاتا ہے کہ ایک پرفیکٹ مین بننے کے لیے عورتوں سے کنارہ کش ہونا ضروری ہے ایسا مذہب عورت کو کیا حق دے سکتا ہے ہمارے ہندو بھائی ان کی مذہبی کتاب رامائن سندر کانڈ کے اندر لکھا ہوا ہے کہ ڈھول گوار شوتر پشو ناری سکل تاڑنا کے ادھیکاری کہ ایک تو ڈھول دوسرے جاہل اور گوار تیسرے وہ نیچ ذات کا شوتر اور چوتھے پشو جانور اور آگے ناری یعنی عورت یہ سب کے سب ڈنڈے کے آدمی ہیں ان کو سب ان کو ڈنڈے سے مار مار کر کے ان کو صحیح کرنا چاہیے اب بتائیے کسی دھرم کے مذہبی کتاب کے اندر عورتوں کے تعلق سے ایسا تصور اور ایسا مزاج پایا جاتا ہو تو وہ مذہب عورتوں کو کیا حق دے سکتا ہے آئیے دیکھیں اسلام کیا بولتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا
अद्दुनिया कुल्लुहा मता वो खैर मता इद्दुनिया अल्मरअतुस सालिहा, दुनिया पूरी की पूरी साजो सामान है, पूरी दुनिया ये सामान है और इस पूरी दुनिया के तमाम सामानों में सबसे बेहतरीन चीज अगर कोई है तो अल्मरअतुस सालिहा नेक औरत है। देख रहे हैं हदीस रसूल, दुनिया की तमाम चीजों में सबसे बेहतरीन अगर कोई चीज है तो नेक औरत है। ये मकाम दिया है शरीयत ने औरत को। और एक अजमत और देख लीजिए, सही बुखारी की रिवायत, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, अता जिब्रील नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम فقال يا رسول الله هذه خديجه قد اتت معها اناء فيه اضام او طعام او شراب فاذا هي اتتك فقرا عليها السلام من ربها ومني وبشرها ببيت في الجنه من قصب لا سقط فيه ولا نصب। رواه البخاري في كتاب المناقب। حضرت امام بخاري رحمه الله اس حدیث کو ایسے ہی بخاری شریف کتاب المناقب کے اندر لے کر کے ائے ہیں। حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں कि जिब्रील अलैहिस्सलाम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आ रहे हैं, अता जिब्रील नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो तशरीफ ला रहे हैं। तशरीफ लाते हुए आते हुए उन्होंने देखा कि हाद ही खदीजा तो कता तक, कि हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा ये भी आ रही है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। नूरी मखलूक है, पलक झपकते ही न जाने कहां से कहां पहुंच जाते। हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा से पहले जिब्रील फरिश्ते पहुंच गए, कह रहे हैं या रसूल अल्लाह, ये आपकी प्यारी बीवी हजरत खदीजा आ रही है, महा इनाम इनके हाथ में एक बर्तन है, फीही इदाम औ तआम औ शराब, उस बर्तन में या तो खाना है या तो पानी है या तो सालन है या तो सिरका है। फरिश्ते जिब्रील, इनको भी गैब का इल्म नहीं है, हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा के हाथ में बर्तन है, देख रहे हैं, मगर उस बर्तन के अंदर क्या है पता नहीं है। देख रहे हैं क्या है, गैब का इल्म। बहुत सारे बाबा मिलकर के कहते हैं कि हमको गैब का इल्म मालूम है, हमारे पास ऐसा सा मुवक्किल है कि पल पल की खबर हमको देता रहता है। अरे फरिश्ते नूरी मखलूक को गैब का इल्म नहीं है, तेरे मुवक्किल को कैसे गैब का इल्म हो सकता है। फरिश्ते बयान कर रहे औ इदाम औ तआम, या तो ये है या तो ये है या तो ये है, शक औ ये शक के मारे में इस्तेमाल होता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फैदा ही आदत का, ये आपकी बीवी जब आपके पास आ जाए, फकरा अलैहि सलाम मिन रब्बिहा, तो अल्लाह के रसूल उनसे आप कहिए, उनसे आप बोलिए कि अर्श आजम से उनके रब ने उनको सलाम भेजा है। ये मकाम एक औरत को अल्लाह तबारक तआला ने दिया है, अर्शे आजम से मले आला से फरिश्ता भेज करके अल्लाह ने सलाम पहुंचाया है अपना, एक औरत को ये मकाम दिया है इस्लाम ने। अब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब आप अल्लाह रब्बुल आलमीन का सलाम पहुंचा दे तो मिन्नी, मैं जिब्रील फरिश्ता, मेरी तरफ से मेरा भी सलाम पहुंचा दीजिए। वो औरत जिसको अल्लाह सलाम करे, जिसको फरिश्ता अपना सलाम भेजे, उसके मकाम और उसके मर्तबे का क्या कहना है। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब आप अल्लाह का और मेरा सलाम पहुंचा दें, वबशिरहा बिबैतिन फिल जन्ना, आप उनको खुशखबरी दे दीजिए कि अल्लाह ने उनके लिए जन्नत में एक ऐसा महल तैयार कर रखा है, ना उस महल में याकूत का, लूलू और मरजान का, रूबी का एक ऐसा महल तैयार कर रखा है जिसमें ना शोर है, ना शराबा है, ना हंगामा है, ना टेंशन है, कोई चीज नहीं है। यहां आदमी दुनिया में माल ना हो तब भी टेंशन में रहता है, माल आ जाए तब भी टेंशन में, माल नहीं रहता है तब भी नींद नहीं आती है, माल आ जाए तब भी नींद नहीं आती है। यह पूरी की पूरी दुनिया टेंशन की जगह है, एक मोमिन के लिए कैद खाना है, कभी आराम और सुकून नहीं मिल सकता। अल्लाह फरमाता है हमारी जन्नत में आ जाओ, मकामे तस्कीन तमन्ना, मकामे तस्कीन आरजू। दुनिया में आदमी एक की एक आरजू पूरी नहीं होती कि दूसरी तमन्ना सर उठाए खड़ी रहती, और बकौल गालिब हजारों ख्वाहिशें ऐसी कि हर ख्वाहिश में दम निकले, बहुत निकले मेरे अरमा मगर फिर भी कम निकले। अल्लाह फरमाता है हमारी जन्नत पे आ जाओ, तुम्हारी तमाम आरजुओं की, तुम्हारी तमाम तमन्नाओं की तकमील के लिए हम तैयार हैं। ये जन्नत एक ऐसी जगह है
जहां न शोर होगा, न शराबा होगा, न हंगामा होगा, न बीमारी होगी, न खौफ होगा, न बुढ़ापा होगा, न मौत होगा। यहां दुनिया में तरह तरह के खौफ आदमी को कदम कदम पर सताए रहते हैं कि मेरे साथ अगले लम्हे क्या होने वाला है, कुछ पता नहीं है। कदम कदम पर खौफ को हरास की जिंदगी आदमी जी रहा है। मकामे तस्कीने तमन्ना और तमाम आरजुओं की तकमील का नाम सिर्फ जन्नत है। ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अपनी प्यारी बीवी हजरत खदीजा को सुना दे, बशारत दे दे कि अल्लाह ने जन्नत में उनके लिए ऐसा महल तामीर कर रखा है, लूलू और मरजान का, खोखले मोतियों का, रूबी का। दुनिया में आदमी 10x10 के मकान के लिए तरसता है, एक मकान नहीं बना पाता। सोने और चांदी का मकान बनाना तो बहुत दूर की बात है, अल्लाह फरमा रहा खोखले मोतियों का, लूलू और मरजान, रूबी, ये बड़े कीमती गौहर हैं, आदमी तसव्वुर नहीं कर सकता है। ये औरत की अजमत इस्लाम के अंदर है कि अल्लाह मले आला से सातों आसमानों के ऊपर अर्श से अपना सलाम भेज रहा है। फरिश्ते जिब्रील, किसी मर्द को आज तक अल्लाह ने सलाम नहीं भेजा है। ये औरत का मकाम, उसकी अजमत है कि अल्लाह ने फरिश्ते के जरिए अपना सलाम भेजा है। जहां तक हुकूक की बात है, इससे पहले बताया गया कि अगर वो माँ की शक्ल में है, माँ के रूप में है, तो बाप से 3 गुना उसका दर्जा बढ़ा हुआ है माँ का, और माँ के कदमों के नीचे जन्नत है। जन्नत को उसी जन्नत जिसके हुसूल के लिए, जिसमें जाने के लिए अल्लाह ने हम सबको पैदा किया है, उस जन्नत को माँ के कदमों के नीचे डाल दिया है। एक सहाबी आए, या रसूल अल्लाह, अरक्तु अल अफ़्ज़ुआ, मैं जंग में जाना चाह रहा हूं, लड़ाई करने का इरादा है, मर जाऊंगा तो शहीद, और अगर जंग जीत करके आएंगे तो काफी कहलाएंगे, जन्नत में जाना चाहते हैं। आपने फरमाया, हल्लका मिन उम, अम्मा है घर में तुम्हारे? कहा, अल्लाह के रसूल, अम्मा तो है, बहुत बूढ़ी हो चुकी है। कहा, फलज़महा, जा करके अपने उस माँ की खिदमत करो, उसकी देख रेख करो, उसके साथ हुस्ने सुलूक करो, फइन्नल जन्नत तहता रिज़्लिहा, क्योंकि तुम्हें जन्नत चाहिए। जंग में तुम्हारा शामिल होने का जो मकसद है वो जन्नत का हुसूल है। जन्नत उसी माँ के कदमों के नीचे, जाकर के उसकी देख रेख करो, उसकी खिदमत करो, उसके साथ एहसान करो। तो माँ ये उसके कदमों के नीचे जन्नत है, ये मकाम इस्लाम ने दिया है। खाला है अगर तो, एक साहब आए, अल्लाह के रसूल, इन्नी असदतु ज़म्मन अज़ीमा, मुझसे एक बहुत बड़ा गुनाह सरज़द हो गया है, फअल्लिमनी तौबा, आप मुझे उस बड़े गुनाह से तौबा सिखला दे। आपने फरमाया, अल्लाका मिन उम, तुम्हारी माँ है? कहा, नहीं। अल्लाह के रसूल, माँ तो नहीं है, गुजर चुकी है वो। कहा, अल्लाका मिन खाला, माँ की बहन खाला है? अल्लाह के रसूल, खाला तो है, खाला मौजूद है, अभी बाहयात है। कहा, फबिर्रिहा, जा उसी खाला के साथ हुस्ने सुलूक कर, उसके साथ बिर कर, नेकी कर, उसकी रेख देख कर, अल्लाह तबारक ताला उसके जरिए से तुम्हारे वो बड़े गुनाह माफ कर फरमा देगा। खाला के साथ हुस्ने सुलूक करने से, उसकी खिदमत करने से, उसके साथ एहसान और हुस्ने सुलूक करने से अल्लाह ताला बंदों के बड़े बड़े गुनाह ये माफ फरमा देता है। ये मकाम अल्लाह तबारक ताला ने एक औरत को दिया है। और अगर बेटी है, बीवी है, बहन है, इस पर बेशुमार हदीसें मौजूद हैं। सिर्फ एक हदीस, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन आला जारियतैन हत्ता तबलुग जा यौम अल कियामत अना व हुवा وضم اصابعه رواه مسلم في كتاب البر وصله الولاده। हजरत इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह इस हदीस को ऐसे ही मुस्लिम शरीफ किताब अल बिर के अंदर लेकर के आए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स की 2 बेटियां हो, मन आल जारियतैन, जारियतैन के अंदर बेटी भी आ सकती है, बहन भी आ सकती है, जिस शख्स के पास 2 बेटियां हो या 2 बहनें हो, और वो शख्स अपनी उन 2 बेटियों की अच्छी परवरिश और बर्दाश्त करे, अपनी उन 2 बहनों की अच्छी तालीम और तरबियत दे, उसके साथ उसने सुलूक करे, उसके हुकूक और उसके मामले में अल्लाह से डरता रहे, जा यौम अल कियामा, रसूलुल्लाह फरमा रहे कयामत के दिन वो शख्स आएगा इस हाल में कि मैं आना वो हुआ,
रसूलुल्लाह कह रहे हैं कि मैं और वो शख्स बिल्कुल इस तरह होंगे, और आपने वज़म असाबिहु, आपने इन दो उंगलियों को मिला करके फरमाया, जिस तरह ये दो अंगुष्ठे शहादत और बीच वाली उंगली के दरमियान कोई गैप नहीं है, कोई मसाफत और कोई दूरी नहीं है, ऐसे ही वो शख्स और मैं क़यामत के दिन इस तरह होंगे। यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुर्बत नसीब होगी, और इससे बड़ी खुश नसीबी की बात क्या हो सकती है कि क़यामत के दिन रसूलुल्लाह की कुर्बत नसीब हो जाए। ये मकाम अल्लाह तबारक व तआला ने एक बेटी और एक बहन को दिया है कि अगर वो बहन की शक्ल में है, बेटी की शक्ल में है, तो बाईस दुखूले जन्नत है और कुर्बत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुस्तहिक है। और अगर बीवी है तो बीवी है, बीवी के रूप में है, तो बाईस सुकून कल्ब और राहत है। इस सिलसिले में हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह की इबादियों को यानी औरतों को मत मारो, उनके ऊपर हाथ मत उठाओ। कुछ दिनों के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह तआला तशरीफ लाए, कहने लगे या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब से आपने यह हुक्म दिया है कि औरतों को मत मारो, तब से औरतें शेर बन गई हैं, बहुत मकरूर हो गई हैं, हमारी नाफरमानियां कर रही हैं। कहा अच्छा, शेर बन गई है? कहा, कहा जाके मारो। अब जब सहाबे किराम ने मारने के अंदर रुखसत देखी, इजाजत देखी, खूब धुलाई शुरू कर पीटने लगे। दूसरे दिन, तीसरे दिन बहुत सारी औरतें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजवाज के पास आईं और शिकायत करने लगे अपने शौहरों की। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब इसका इल्म हुआ तो आपने सहाबे किराम की जमात को खिताब करके फरमाया कि ऐ सहाबे किराम की जमात, सुनो, मुहम्मद की आल के पास बहुत सारी औरतें आई हैं, वो अपने शोहरों की शिकायत कर रही हैं। वो लोग ये जान लें, वो लोग ये सुन लें कि वो लोग अच्छे लोग नहीं हैं। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद आली है कि जो औरतों के ऊपर हाथ उठाए, औरतों को मारे, औरतों को ज़दोकोप करे, औरतों को ज़हनी तौर पर टॉर्चर करे, वो अच्छे लोग नहीं है। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद आली है। और सुनन इब्ने माजा की एक रिवायत आप मिला लें, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया खियारुकुम खियारुकुम लिनिसाइहिम, अरे इस दुनिया के अंदर कौन नहीं चाहता कि मैं समाज के अंदर अच्छा इंसान बन जाऊं, मैं अल्लाह की नजर में अच्छा इंसान बन जाऊं, मैं रसूलुल्लाह की नजर में अच्छा इंसान बन जाऊं, कौन नहीं चाहता है? हर आदमी की यह चाहत होती है कि मैं अल्लाह की नजर में महबूब बन जाऊं, मोहम्मद रसूलुल्लाह की नजर में महबूब बन जाऊं, समाज और सोसाइटी की नजर में अच्छा बन जाऊं। रसूलुल्लाह ने एक नुस्खा दिया है खियारुकुम खियारुकुम लिनिसाइहिम, तुम में से सबसे बेहतरीन वो इंसान है, सबसे अच्छा वो इंसान है जो अपनी बीवियों के लिए अच्छा हो। लिहाजा समाज में अच्छा बनने चाहते हो, अल्लाह की नजर में अच्छा बनना चाहते हो, रसूल की नजर में अच्छा बनना चाहते हो, तो बीवियों के लिए अच्छे बनकर के दिखाओ, अच्छे बन जाओ अपनी बीवियों के लिए। ये औरत की अजमत है कि अगर अच्छा बनना है दुनिया में, आखिरत में अल्लाह के नजदीक, रसूल के नजदीक, तो बीवियों के लिए अच्छे बन जाओ। ये इस्लाम ने औरत को इतनी अजमत, इतना मकाम, इतना शर्त दिया है। एक बात उठाई जाती है कि औरतों को चाहिए कि वो इस तरीके का कपड़ा, उस तरीके का कपड़ा ना पहने, ढंग का, जरा कायदे का, सतरपोशी वाला कपड़ा पहने। और इस मसले में मुस्लिम उलमा ने भी और साधु संतों ने भी आवाज उठाई है। अब औरतें बिगड़ गई, अरे ये कौन होते हैं कहने वाले कि हम इस तरीके का कपड़ा पहने, हम इस तरीके का कपड़ा ना पहने, ये कौन होते हैं? इनको चाहिए कि अपनी नजरें नीची रखें, अपने दिल और दिमाग को पाको साफ रखें। बिगड़ गई औरतें, शरीयत क्या कह रही है, कुरान क्या कह रहा है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कुल लिल मुमिनीन यगुद्दु मिन अबसारिहिम, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप मोमिन से कह दीजिए, मोमिनों से आप फरमा दीजिए कि वो अपनी निगाहें नीची रखें। देख रहे हैं, गलत निगाह डालने से औरत मैली हो जाती है। ये तकद्दस इस्लाम ने एक औरत को अता किया है, गलत निगाह डालने से मैली हो जाती है औरत। लेकिन देखो मुसलमानों की औरतें बेपर्दा घूम रही हैं,
शॉपिंग में कर रही हैं, मॉलों में जा रही हैं, होटलों में जा रही हैं, दुकानों में जा रही हैं, और ऐसे ऐसे लिबास, ऐसे ऐसे बुर्के कि मैं कहता हूं कि इस बुर्के को भी एक बुर्के की जरूरत है, इस नकाब को भी एक दूसरे नकाब की जरूरत है, ऐसे ऐसे बेल बूटे, ऐसे ऐसे डिजाइन, और ऐसे तंग कि पूरे जिस्म की बनावट, पूरे जिस्म का स्ट्रक्चर नजर आता है बाहर से, इस बुर्के को भी एक बुर्के की जरूरत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दामाद मोहतरम से कहा, या अली ला तुत्बिन नजरतन नजरा फइन लकल उला वलैस लकल आखरा, रवाहु अबू दाऊद फी किताबिन निकाह। फरमाया कि दामाद मोहतरम, तुम किसी पराई औरत पर एक निगाह डालने के बाद दूसरी निगाह मत डालना। देखो नबी अपने दामाद से कह रहे, एक निगाह डालने के बाद दूसरी निगाह मत डालना। फइन लकल उला वलैस लकल आखरा, क्योंकि पहली निगाह ये तुम्हारी है, पहली नजर माफ है, अचानक पड़ जाने वाली नजर ये माफ है, लेकिन दूसरी माफ नहीं है, दूसरी पर गिरफ्त है, अल्लाह उसकी सजा देगा तुम्हें। और मुस्लिम शरीफ की रिवायत में है, अल्लाइनान तजनियान, आंखें जिना करती हैं, वो जिना हुमा अन्नस, और आंखों का जिना क्या है, देखना है। आज देखो मुस्लिम नौजवानों को खास तौर से इन्हीं आंखों की लज्जत के लिए एमजी रोड पे जाते हैं, मॉल में, शॉपिंग में, करने दुकानों में, मार्केट में जाते हैं, इन्हीं आंखों को लज्जत दे पहुंचाने के लिए। आंखें जिना करती हैं, वो जिना हुमा अन्नस, और इनका जिना आंखों का देखना है। एक साहब कहने लगे कि इस्लाम में सर झुका कर चलने के लिए कहा गया है, तो अगर हम सर झुका करके चले तो जान का खतरा, और अगर सर उठा करके चले तो ईमान का खतरा, तो फिर क्या किया जाए। अरे भाई ऐसी बात नहीं है कि इस्लाम ने आपको सर झुका कर चलने के लिए कहा है, आप सर उठा करके चलिए मगर अपने आंखों की हिफाजत कीजिए। अगर किसी पराई लड़की पर आपकी नजर पड़ गई तो फौरन अपनी नजर को मोड़ लीजिए, उसको टकटकी लगा करके मत देखिए, इसलिए कि सारी बुराइयों और सारे फितनों की जड़ यही आंखें, आंखें ही सारी बेहयाई और सारी बुराई और सारे फितने का जड़। आंखों ही से बात शुरू होती है और फिर अपने अंजाम को पहुंचती है। और शायर बोलता है, आंखों आंखों में क्यों इशारे हैं, साफ क्यों नहीं कहते कि हम तुम्हारे, तो जवाब क्या आता है, नजर ने नजर को इशारा किया, नजर है नजरिया खुदा की पसंद, सारी बुराइयों की जड़ आंख है, और यहीं से फितने की इब्तिदा होती है और फिर मामला अपने अंजाम को पहुंचता है। लिहाजा इन आंखों की हिफाजत कीजिए। तो इस हदीस में और इस आयत करीमा में अल्लाह तबारक व तआला ने औरत को कितना मकाम दिया कि निगाह डालने से औरत मैली हो जाती है। और मुझे हैरत होती है कि आदमी पाव किलो गोश्त खरीदता है, उसको छुपा करके लेके जाता है, कवर में लेकर जाता है, कहीं कौवा ना आकर के झपट ले जाए, कहीं चील ना आकर के उसमें चोंच मार दे। ये औरत की इज्जत इतनी और औरत की अजमत इतनी मामूली है, क्यों बेपर्दा होकर के घूमे, उसे हर कोई महरम ना महरम, मर्द और नॉन मुस्लिम सबके सब उसको देखे, इतनी कम दर्जे की चीज हो गई। मगर औरतें खुश हैं, औरतें चाहती हैं कि हमको आजादी मिले मार्केट जाने की, औरतें चाहती हैं कि हमको आजादी मिले मॉल जाने की। इस्लाम कहता है कि इतनी अहम चीज है, ये इतना अहम खजाना है, आप 10 रुपया रखते हो तो अंदर छुपा करके रखते हो, पैसा रखते हो तो अंदर तिजोरी के अंदर रखते हो। अल्लाह ने इस औरत को इतना तकद्दस अता किया है कि नजर और निगाह पड़ने से मैली हो जाती है, और यही वजह है। और औरत तो पूरी की पूरी खुली हुई चीज है, औरत का मतलब होता ही है खुला हुआ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल मरअतु औरा फइदा खरजत इस्तशरफा शैतान, औरत ये पूरी की पूरी खुली हुई है। मुनाफिकीन से जब कहा गया जंगे अहज़ाब के मौके से कि चलो लड़ाई करने के लिए जंग के लिए, तो उन्होंने जान दो बहाना क्या मारा, इन बुयूतना औरा, हमारे घर औरत है। क्या मतलब हमारे घर औरत है, क्या हमारे घर खुले हुए हैं, हमारे घर महफूज नहीं है, इस वजह से हम नहीं जा सकते जंग के लिए। वही लफ्ज यहां लाया गया है, अलमरातु औरा, औरत खुली हुई चीज है, फैदा खरजत इस्तशरफा शैतान, जब वो बाहर बेपर्दा होकर के निकलती है
तो इस दशरथा शैतान शैतान अपनी मुंडी ऊपर उठा करके देखता है। अब जो लोग औरतों को टकटकी लगा करके देखते हैं वो शैतान वाला अमल कर रहे हैं। शैतान इस्तिशराफ, जानते हो किरेन रेखा, किरेन की मुंडी ऐसे उठी होती है, उसी को वही लफ्ज इस्तिशराफ लाया गया। इस्तिशराफ है शैतान, शैतान अपनी मुंडी को ऐसे उठा करके देखता है। और यही वजह है कि जब औरत खुली हुई चीज है तो जरूरत इस बात की है कि उसे ढक दिया जाए, उसे बुरका और नकाब दे दिया जाए, उसे छुपा दिया जाए। और यही वजह है कि इस्लाम ने सख्ती के साथ उसे हिजाब पहन दिया है। अल्लाह ने फरमाया वकरना फी बुयूतिकुन्ना वला तबर्रजना तबर्रुजल जाहिलियति अलूला। आए औरतों की जमात सुन लो, तुम घरों के अंदर करार पकड़ो, घरों में लाजिम रखो, तुम्हारा वकार, तुम्हारी इज्जत, तुम्हारी इस्मत घरों में करार रहने से है। और देखो कायनात का एक उसूल है, चांद अपने मदार में घूम रहा है, सूरज अपने मदार में घूम रहा है, अगर चांद सूरज के मदार में दाखिल हो जाए और सूरज चांद के मदार में दाखिल हो जाए तो कायनात का निजाम तरहम बराम हो जाए। इस दुनिया का चांद औरत है, इस दुनिया का सूरज मर्द है। तो जिस तरीके से अगर चांद सूरज के मदार में दाखिल हो जाए और सूरज चांद के मदार में दाखिल हो जाए, इसी तरीके से इस दुनिया का चांद औरत है, अगर ये सूरज के मदार में दाखिल हो जाए, अपने मदार से हट करके मर्द के मदार में दाखिल हो जाए, तो इस कायनात का, इस दुनिया का सारा खानदानी, समाजी, आयली और नस्ली निजाम तबाह बर्बाद होकर रह जाए। और आज यही कुछ हो रहा है, मर्द अपने मदार से निकल करके, औरतें अपने घरों से निकल करके एक दूसरे के मदार में दाखिल होने की कोशिश कर रही है। और ये हिमायत निस्वा, ये हुकूक, औरतों के हुकूक की बात करने वाले लोग यही चाहते हैं कि ये औरतें मर्दों की शाना बशाना चले। जिस तरह मर्द ऑफिस जाता है ऐसे औरतें भी ऑफिस जाएं, जिस तरह मर्द कंपनियों में और दुकानों पर काम करते हैं ऐसी औरतें भी काम करें। और देखो आज कॉलेजों में, यूनिवर्सिटियों में, कंपनियों में, फैक्ट्रियों के अंदर औरतें भी काम कर रही हैं, मर्द हजरात भी काम कर रहे हैं, औरतें भी काम कर रही हैं। कॉलेजों में देखें लड़के भी पढ़ रहे हैं, एक ही कमरे में लड़कियां भी पढ़ रही हैं, और लड़कियां टॉप कर रही हैं, लड़के उन्हीं लड़कियों के चक्कर में अपना करियर, अपनी जिंदगी, अपनी सर्टिफिकेट सब बर्बाद कर रहे हैं, जीरो बेटा दे नहीं पा रहे, लड़कों के नंबर कमा रहे। क्या वजह है? ये हुकूक निस्वा की हिमायत करने वाले लोग यही चाहते हैं कि अल्लाह के ये बर्बाद हो जाए, मुस्लिम नौजवान, मुस्लिम कौम ये बर्बाद हो जाए। इसलिए कि नौजवान ये कौम की रीढ़ की हड्डी होते हैं, ये बर्बाद हो गए तो फिर पूरी कौम को, पूरी कम्युनिटी को बर्बाद करने के लिए कोई बचा नहीं सकता है। और यही सब कुछ हो रहा है तो इस्लाम ने, और अजीब बात है, एक साबुन जिससे आदमी नहाता है, एक शैंपू जिसको आदमी बालों में लगाता है, उसके ऊपर एक नीम उरिया तस्वीर, एक अधनंगी औरत की तस्वीर होती है। बताइए कि एक साबुन का एक नहाने से क्या ताल्लुक है, एक साबुन का एक अधनंगी तस्वीर और नीम उरिया तस्वीर से क्या ताल्लुक है, क्या रखते हैं? साबुन से आदमी को नहाना है, उस औरत की नंगी तस्वीर को क्या करना है? लेकिन औरतें खुश है कि अरे देखो साबुन के ऊपर हमारी तस्वीर बनी हुई है, शैंपू के पैकेट के ऊपर हमारी तस्वीर बनी हुई है, औरतें खुश है। मर्दों को देखिए माशाल्लाह पूरे लिबास में रहते हैं, औरतों को देखिए मुख्तसर से मुख्तसर लिबास, कम से कम लिबास पहनती है। और अल्लाह तबाह बर्बाद करे इन फिल्म वालों को, इन हीरो हीरो को कि उन्होंने तहजीब के नाम पर, कल्चर के नाम पर, फैशन के नाम पर, आर्ट के नाम पर और न जाने किन किन चीजों के नाम पर यह बेहयाई को, फहाशी को फैला रहे हैं और कोई इनको रोकने वाला नहीं। लिहाजा जरूरत इस बात की है कि औरत को ढक दिया जाए, निगाह पड़ जाए तो मैंने इस्लाम ने एक तो उनके वजूद का हक दिया है, दीनी हक अता फरमाया है, मुआशरती हक अता फरमाया है, माँ के रूप में है तो जन्नत उसके कदमों में डाल दिया है, खाला की शक्ल में है तो गुनाह कबीरा से बख्शिश और मगफरत का सबब बन जाती है, बेटी और बहन की शक्ल में है तो बाई से दुखूले जन्नत है, बीवी है तो बाई से सुकून कल्ब राहत है, निगाह पड़ जाए तो मैली हो जाती है। और आगे अगर कोई शख्स उस औरत के ऊपर तोहमत लगाए, ऐसी और वैसी बातें करे तो हुक्म हुआ वल्लदीन यरमून अलमुहसनात ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فجلدوهم 80 جلدة। इस्लाम को यह कतान बर्दाश्त नहीं है कि कोई अफीफा पाक दामन औरत पर
जिसका किसी से कोई अफेयर नहीं है, जिसका किसी से कोई नाजायज और ताल्लुक और संबंध नहीं है, कोई उसके ताल्लुक से ऐसी और वैसी बातें करे, उसके ऊपर इल्जाम तोहमत लगाए, अगर कोई लगाता है फजलिदूहुम फनारी में चलता, चार गवाह लेकर के आए, अगर चार गवाह नहीं लेकर के आ सकता है तो क्या मार मार करके हत्ते तस लगाई जाए, उसकी चमड़ी उधेड़ दी जाए, उसकी खाल उतार ली जाए, समानी न जलता, 80 कोड़े लगाए जाए उसको। ये इस्लाम ने एक औरत को तकद्दस अता किया है, एक औरत को इज्जत दी है कि अगर औरत के ऊपर कोई इल्जाम लगाए, कोई तोहमत लगाए तो मार मार करके उसकी खाल उधेड़ दी जाए, उसकी खाल उतार ली जाए, और अगर कोई उसकी इज्जत को तार तार करे, उसकी इज्जत से कोई खेलना चाहे तो हुक्म हुआ अज़ानियत व ज़ानी फजरिदु कुल्ल वाहिद मिनहुमा मिएत जल्ला। अगर वो शादीशुदा है तो उसे रजम कर दिया जाए, जमीन में गाड़ करके पत्थरों से मार मार करके उसकी जान ले ली जाए। ये इस्लाम को कतई बर्दाश्त नहीं है कोई आदमी किसी औरत की इज्जत से खिलवाड़ करे, जमीन में गाड़ करके पत्थरों से मार मार करके उसकी जान ले ली जाए। ये इस्लाम का निजाम है अगर वो शादीशुदा है, और अगर गैर शादीशुदा है तो उसे मिएत जल्ला 100 कोड़े मार मार करके उसकी भी खाल उतार ली जाए, उसकी भी चमड़ी उधेड़ दी जाए, और उसको 1 साल के लिए शहर से बाहर कर दिया जाए। ये इस्लाम का निजाम है, ये औरतों की इज्जत, उनकी हया, उनके तकद्दस का ख्याल रखते हुए इस्लाम ने औरतों को उनका हक दिया है। जहां तक हुकूक की बात है तो अल्लाह ताला ने फरमाया وَلَهُنَّ مِثْلُ الَّذِي عَلَيْهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ। जिस तरह हक मर्दों को हासिल है ऐसे ही औरतों को भी हक हासिल है, हकूक के मामले में कोई कमी बेशी नहीं, जर्रा बराबर कमी बेशी नहीं। हाँ, وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ, मर्दों को औरतों के ऊपर एक दर्जा दे दिया गया है, और पागल से पागल आदमी भी इस बात को तस्लीम करता है कि औरतें अपनी साख के एतबार से, अपनी स्ट्रक्चर के एतबार से, अपनी बनावट के एतबार से वो मर्दों से कमजोर हैं, वो फितरी तौर पर कमजोर, वो जहनी तौर पर कमजोर, वो जज्बाती तौर पर कमजोर, और फितरत का तकाजा यह है, इसी कमजोरी का तकाजा यह है कि मर्दों को एक दर्जा उन पर दे दिया जाए, उनकी हिफाजत के लिए, उनकी निगरानी के लिए। जिस तरह फूल होता है, फूल को कांटों से घेर दिया जाता है, अल्लाह ने घेर दिया है ताकि फूलों की हिफाजत हो सके, तो इस तरह अगर औरतों की हिफाजत के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने मर्दों को एक दर्जा दे दिया है तो इसमें औरतों की तोहीन कहां है, कहां तोहीन है औरतों की। आप वक्त बहुत ज्यादा हो रहा है, हमारी अगली मुलाकात इंशाअल्लाह इसी मौजू पर होगी, तब तक इन बातों को महफूज आप अपने दिमागों में महफूज रखिए। अल्लाह तबारक व तआला हमें इन हुकूक को समझने की तौफीक अदा फरमाए, औरतों की अज़मत, उनके वक़ार को समझने की तौफीक अदा फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला हमें अच्छी समझ और अच्छे अमल की तौफीक अदा फरमाए। अक़ूलु लकुम मा तस्मऊन व अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन, वस्तग़फिरूहु इन्नहू हुवल ग़फूरुर रहीम।